हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। आज की इस वीडियो का टॉपिक जो है, हम अपने केज की सफाई करने लगे हैं। देख सकते हैं आप कॉलोनी सामने, ठीक है। इसकी सफाई करेंगे और आज आपको ये बताएंगे कि आप किस तरीके से अपनी कॉलोनी की सफाई कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप काफ़ी गंद मचा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसको हम साफ़ कर देंगे बिल्कुल। तो वीडियो शुरू होने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि रोज़ आने वाली वीडियो आपको पहुँच जाए। तो चलें शुरू करते हैं। तो फ्रेंड चलें हम अपने पेज की जो है कॉलोनी की सफाई शुरू कर देते हैं। तो आपको भी साथ साथ दिखाएंगे कि मैं किस तरीके से अपने कॉलोनी की सफाई करता हूँ, ठीक है। चलें शुरू करते हैं। तो फ्रेंड सफाई करने से हमने पहले क्या करना है, आपने जो इनका दाने का ये है, इसको आपने जो है हटा देना। इनका जो दाना है वो मैंने निकाल के बाहर रख दिया। अब जो इनका पानी है वो भी हम गिरा के न्यू डाल देंगे और उसको भी हटा देंगे। ये देख सकते हैं आप काफ़ी गंदा है और यहाँ से शुरू करेंगे। तो हम जो है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने जो है अपने पूरा जो ये देख सकते हैं आप सारा का सारा जो है हमने साफ़ कर दिया। बर्ड्स भी बड़े खुश हैं हमारे। तो लेकिन इसमें एक काम और है कि हमने ये देख सकते हैं आप, इसमें जो है मट्टी है काफ़ी। तो हम इसको अच्छी तरीके से जो है धो देंगे, ठीक है। उसके बाद जो है ये काफ़ी साफ़ हो जाएगा तो और भी प्यारा लगेगा। तो चलें अब इसको हम जो है अच्छी तरीके से धो लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने पूरा का पूरा अपना केज जो है वो साफ़ कर दिया। माशाल्लाह से बड़ा प्यारा लग रहा है और दाना पानी भी मैंने इनको न्यू डाला है। आप देख सकते हैं सारे के सारे बर्ड जो हमारे आ रहे हैं और दाना खा खा के ऊपर जा रहे हैं। मैं आपको एक दफ़ा ओवरव्यू दिखा देता हूँ अपने कॉलोनी का कि किस तरह से खूबसूरत लग रही है। जी तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं हमने भला क्या किया है, हमने इसका जो पहले गंद था वो हमने उठा के
फेंक दिया। उसके बाद हमने पाइप लगा के अच्छी तरीके से इसको साफ़ कर दिया। देख सकते हैं आप माशाल्लाह से इसमें थोड़ा थोड़ा भी पानी है, वो खुश्क हो जाएगा। ठीक है, बर्ड्स भी आप देख सकते हैं हमारे काफ़ी खुश हैं। धो देता हूँ मैं इसलिए क्योंकि गर्मी ज़्यादा है, तो जब मैं धो देता हूँ तो इनकी ज़मीन जो है वो ठंडी हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे बर्ड्स को जो है वो गर्मी नहीं लगती। तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं सफाई की। सफाई मैं तब करता हूँ जब हम हफ्ते का एंड होता है या वीकेंड होता है ना। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज मंडे है, तो मंडे को मैंने जो है सफाई कर ली है इसकी केज की, अपने कॉलोनी की। ठीक है, तो हर हफ्ते मैं ऐसे ही करता हूँ। हफ्ते में एक दफ़ा जो है मैं अपने केज की इसी तरीके से सफाई कर देता हूँ अच्छी तरीके से। कि देखें ज़रा हमारे बर्ड जो हैं काफ़ी खुश हैं। और बात कर लेते हैं दाना पानी की। दाना पानी में कब करता हूँ फ्रेंड्स, इनको जब मैं दाना डालता हूँ सुबह जब मैं उठता हूँ, ठीक है, सुबह जो है मैं इनको दाना डाल देता हूँ अच्छी तरीके से, ज़्यादा सारा। तो फिर ये जो है अच्छी तरीके से पेट भर के दाना खा लेते हैं। और दोपहर में मैं नहीं देता इनको, क्योंकि दोपहर में ये फुल होती हैं। और शाम के टाइम दे देता हूँ। ठीक है, असर के टाइम मैं इनको दाना डालता हूँ। माशाल्लाह सारे बर्ड्स हमारे उतर के जो हैं वो आते हैं और दाना पानी अपना करके आराम से जाके सो जाते हैं। ये देखें ज़रा, आधे बर्ड्स हमारे उतरे हुए हैं, हमारी जैसे डर के वो नीचे नहीं आ रही। ये देखें ज़रा, ये वहाँ पे आप हमारे बर्ड्स बैठे हुए हैं। ठीक है, ये देखें माशाल्लाह से कितना अच्छा हमारा जो है केज लग रहा है। ओके फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि रोज़ आने वाली वीडियो को पहुँच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा।